हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं डॉक्टर शमीम खान। मैं आज एक सर्दी के बारे में बताना चाहता हूँ। टैबलेट है जो सर्दी जुकाम खांसी, जो काफ़ी अच्छा बेस्ट रिजल्ट है। इसमें किसी भी प्रकार का खांसी हो, खांसी, सर्दी, छींक बार बार आए, एलर्जी हो, ये सुबह शाम लेना है। 15 दिन तक का काफ़ी अच्छा रिजल्ट है ये। इसके अंदर लियोसिट्रेजिन माल्टोल्यूकास्ट है। माय चैनल सब्सक्राइब शेयर करो।